दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करने वाले हैं VW की जेटा के बारे में। जैसा देख सकते हो, जो गाड़ी है कार VW की जेटा है, इसके अंदर एक प्रॉब्लम आ रहा है। कैमरा ला अंदर, तो देख सकते हो इसका जो हीटर लाइट ब्लिंक कर रहा है और गाड़ी के अंदर मिसिंग है। ठीक है, इसका हीटर लाइट जो है ब्लिंक कर रहा है और गाड़ी में मिसिंग कर रहा है। ये जो इसका हीटर लाइट है गाड़ी स्टार्ट करने के बाद, ठीक है, तो ये एक्चुअली इसका हीटर लाइट नहीं रहता है, चेक लाइट भी आ रहा है, हीटर लाइट। अगर इस गाड़ी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम रहता है इंजन के अंदर तो हीटर लाइट ब्लिंक करती है। अब हीटर प्लग निकाल भी देखो तो भी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, मतलब काम करे या नहीं करे, बट ये जो रहता है सेम चेक लाइट इंजन के जैसा ही रहता है। तो सबसे पहले इसको स्कैनिंग करते देखते क्या फॉल्ट कोड दिखा रहा है इसके अंदर। तो इसका कनेक्टर जो है यहाँ पे लगता है, इसको स्कैनिंग करते देखते क्या फॉल्ट कोड दिखा रहा है इसमें। ठीक है, और वो इसके अंदर अपना थोड़ा बाहर गया हुआ है, इसके लिए इसको मोबाइल से स्कैन कर लेता हूँ मैं। ठीक है, तो जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे अमेरिका ये सब गाड़ियाँ यहाँ पे रहती है, तो अपने को यूरोप में जाना है। ठीक है, VW पे क्लिक करना है। देख सकते हो वॉक्सवैगन का VW, तो इसके अंदर लेके लड़का थोड़ा बाहर गया हुआ है, इसके लिए ठीक है, इसलिए मोबाइल से कर ले रहे हैं। यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। दूसरा वाला इसके अंदर, अच्छा वो भी जानने, चलो देखते ना आएगा इसको। यहाँ पे सिस्टम सिलेक्शन चूज करना है। एक सेकेंड, ये फोन, एक मिनट। सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, फोन बहुत आ रहा है। ओके, रीड DTC पे क्लिक करना है। तो जैसा कि इसमें देख सकते हो आप, फ्यूल इंजेक्टर ग्रुप बी सप्लाई वोल्टेज सर्किट ओपन दिखा रहा है। फ्यूल इंजेक्टर सर्किट ओपन, 3 नंबर का जो सिलेंडर है इसका वो काम नहीं कर रहा है। या तो इसके अंदर क्या क्या केस हो सकता है, या तो आपका इंजेक्टर खराब हो सकता है, या तो ECU का फॉल्ट हो सकता है, या तो वायरिंग कहीं ब्रेक रहेगा। तो देखते इसको कैसा काम करेंगे। ठीक है, सबसे पहले इसको इंजेक्टर की सॉकेट में देखते करंट आ रहा है कि नहीं है। इसके अंदर को बंद कर देता हूँ मैं, इंजेक्टर की सॉकेट में चेक करो भाई। ये स्टार्ट करो ना भाई, ये तो अपना ही लगेगा अंदर। जैसा कि देख सकते हो इसके अंदर करंट आके जा रहा है। मारो वापस भाई एक बार। ठीक है, हाथ निकालना यार भाई। स्टार्ट कर पानी। ठीक है, इसमें एक बार करंट आके चले जा रहा है, तो इसका वायरिंग पहले तो इसका ये जो सॉकेट है पहले बैटरी वायर खोल लेते हैं। चाबी निकाला दो बार, चाबी निकाल दिया। ठीक है, इसका बैटरी वायर खोल के जो इसका इंजन का लूम है, ये सॉकेट है, सॉकेट निकालना। लकीर का मुंह दिखा दो भाई, ले लिया। ये देखो इंजेक्टर काम नहीं कर रहा। तो यहाँ से आपने को मल्टीमीटर से ना सिर्फ चेक कर लेना है। जो मल्टीमीटर है यहाँ से यहाँ वो देना पिन यहाँ पर रखा है। ठीक है, मल्टीमीटर से अपन यहाँ से इसको चेक कर सकते हैं। यही 2 वायर है ना मेरा भाई, ये 2 लगाओ ना नजीर। ये नहीं यही दो ना भाई, ये वाला ये ठीक है। नहीं, ये था ये वाला। हाँ, ABS वाली है। बोलना भाई दूसरा लेके आने। लगाओ सॉकेट, एक वहाँ से वायर यहाँ पकड़ लेना है। ठीक है, लगाओ, सही था। ओके, तो ये मतलब वायरिंग इसका ओके, दोनों वायर चेक कर लिया हम लोग ने। इसका जो दोनों वायर है यहाँ से लेके ACM तक चेक कर लेना। ओके, अगर ये ओके तो 101% इसका ACM का फॉल्ट है। ठीक है, अभी ACM आपको रिपेयर करके दिखाता हूँ मैं। इसका खोल के खोलो ACM रिपेयर करने का बोले बुलाता हूँ इधर दुकान में। तो इसका ACM ओपन कर लेते पहले। पानी खाएगा थोड़ा बहुत नहीं, थोड़ा कौन सा नहीं, ये नंबर है ना इसका, कितना कहाँ गया। 1 मिनट यार, ये जो पिन है आखिरी का ये इसका है। ठीक है, ये वाला देख लेते हैं कहीं ट्रैक ब्रेक है या क्या है। इतना लोगों को ब्रेक लग रहा लाइन ना नहीं
तो फाइनली इसका जो है एसीएम का फॉल्ट है, ठीक है। ACM का ही problem। हाँ, तो इसको रिपेयर कर लेते हैं एसीएम। वापस से आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। पहले एसीएम रिपेयर कर लेते हैं। मोबाइल थोड़ा पॉज करता हूँ मैं वीडियो, पहले इसको रिपेयर कर लेते हैं। ओके, ये देखो इसमें ये लॉक रहता है, इसको दबा के बिठाने का रहता है, ठीक है। अभी ये एसीएम फिटिंग कर लेते हैं गाड़ी में। ठीक है, इसमें कोई बोल्ट वगैरह नहीं आता, सिर्फ डायरेक्ट खांची में जाता है, कोई बोल्ट वगैरह नहीं आता इसके अंदर। लॉक हो गया उस साइड। उसके बाद ये दबा देना है, खत्म। कैप लगा लो इसका। ठीक है, तो गाड़ी स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। बैटरी वाला लगाओ, डरा देते तुम, बैटरी वाला लगाओ भाई। देखते हैं अभी क्या लाइट माइट दिखा रहा है। स्टार्ट करते पहले। तो अभी इसके अंदर चेक लाइट चली गई है और ट्रैक्शन की लाइट आ रही है, स्टीयरिंग की, एपीएस वगैरह की लाइट आ रही है। देखो हेडर लाइट अपने आप चली गई कुछ किए बगैर। ये तो लाइट फेलियर का मैसेज है, बाकी स्टीयरिंग का स्कैनिंग करेंगे चले जाएगा। देख सकते हो लाइट जो है चली गई है। और एक बार स्कैनिंग करते हो देखते फॉल्ट कोड हिस्ट्री के अंदर दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है। तो कनेक्टर लगा दिया इसको यहाँ पे, ठीक है। जैसा कि देख सकते हो इसके अंदर मिसिंग वगैरह नहीं है कुछ भी। तो एक बार डायग्नोस कर लेते हैं इसको। एक मिनट, इसने विन नंबर इसका ऑटोमेटिकली रीड कर लिया है, देख सकते हो। डायग्नोस पे क्लिक करते हैं, खत्म है ना, गाड़ी मिसिंग नहीं ना कुछ भी। एयर फिल्टर का सॉकेट वॉकेट लगाया, चेक करो ना एक बार। एयर फिल्टर का मास एयर फिल्टर सेंसर, ऊपर का कैप, सिस्टम सिलेक्शन, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, DTC, टर्बो बूस्ट चार्जर का दिखा रहा है, बाकी वो सब फॉल्ट ठीक है। देखो और कोई सॉकेट निकला है, टर्बो चार्जर का सॉकेट निकला है क्या? ठीक है, तो जो इंजेक्टर का फॉल्ट था, मतलब वो जो गाड़ी मिसिंग कर रही थी, 3 सिलेंडर काम कर रहा था, वो ओके हो गया। उसका सॉकेट निकला, लगा के फॉल्ट क्लियर कर देते, ये भी क्लियर हो जाएगा फॉल्ट। ठीक है, देख सकते हो इंजन के अंदर नो DTC नो ट्रबल कोड है अभी। एंड इसमें और थोड़ी लाइट माइट आ रही है, लाइट फेलियर वगैरह का। एक बार फॉल्ट है इसका, क्या बोलते हैं, हेल्थ रिपोर्ट चेक करके क्लियर कर देता हूँ पूरा। और ये ऐसी भी लाइट चले जाएगा, मतलब कुछ खोलते वगैरह हम लोग तो ये सब लाइट वगैरह आ जाती है। जब गाड़ी चलाएंगे थोड़ा तो लाइट चले जाएगी, ठीक है। स्टीयरिंग वगैरह की जो लाइट आ रही है इसके अंदर वो चले जाएगी अपने आप। जब गाड़ी थोड़ा जब रनिंग करते हैं तो लाइट चली जाती है। तो ये अभी स्कैनिंग हो रहा है, 67% हुआ है, अभी हो रहा है ये थोड़ा। सब ओके हो गया, मिसिंग वगैरह सब चलेगा ना। मिसिंग हो जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है इसको, क्योंकि जब हेल्थ रिपोर्ट चेक करते हो तो काफ़ी टाइम लेता है ये, ठीक है। अभी मैंने वीडियो पॉज करके रखा था, अभी हुआ नहीं है। 3 से 4 मिनट तो कम से कम ले लेता है, यानी 5 मिनट समझ पकड़ के चलो आप। जब भी हेल्थ रिपोर्ट चेक करेंगे तो थोड़ा टाइम ले लेता है ये, ठीक है।
इसमें डोर में फॉल्ट दिखा रहा है, डैशबोर्ड में दिखा रहा है, गेटवे में दिखा रहा है, स्टीयरिंग असिस्टेंस में दिखा रहा है। तो टर्बो चार्जर का जैसे टर्बो बुश क्या एक बोलते हैं, ये कंट्रोलर पोजीशन सेंसर सर्किट बता रहा है इसका इंजन के अंदर, और हिस्ट्री के अंदर अभी निकल जाएगा, मतलब सॉकेट निकला हुआ था, हम लोगों ने लगा दिया है। तो इसको पूरा फॉल्ट क्लियर कर लेते हैं एक बार, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे स्टीयरिंग वगैरह के फॉल्ट आ रहे हैं, तो चेक किए थे सब। क्लियर DTC भी क्लिक कर देता हूँ। स्टीयरिंग की लाइट चल जाएगी वो। ये तो कोई एक तो कोई बल्ब बंद है इसका, उसका आ रहा होगा। जैसा कि देख सकते हो अभी इंजन में कॉलम बिलम इसका खत्म हो गया, नो फॉल्ट बोर्ड दिखा रहा है, पूरा ग्रीन हो गया। स्टीयरिंग का लाइट आ रहा है ना। हाँ, थोड़ा गाड़ी रनिंग करेगा तो चले जाएगा। तो बाकी सब चले गया। इसके अंदर एक पावर स्टीयरिंग कंट्रोल मॉड्यूल का फॉल्ट दिखा रहा है, तुम बोले नॉर्मल और मोटर फ्रंट विंडो रेगुलेटर जो है इसका पावर विंडो का, उसका दिखा रहा है। ठीक है, स्टीयरिंग एंगल सेंसर, ये फॉल्ट इसके अंदर आ रहा है। चल रहा है। बाकी ये जो चेक इंजन लाइट, हीटर लाइट वगैरह ब्लिंक कर रहा था, वो सब काम हो गया। मैं इनको बोला था स्कैनिंग कर दो भाई। ओके, राउंड मार लेते हैं ना, फिर एक बार चेक कर। हाँ चेक कर लेंगे। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।